दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं अनबॉक्स और रिव्यू गेमिंग कीबोर्ड का, जो कि आता है कॉस्मिक बाइट की तरफ से। दोस्तों इसका सीरीज है CBGK18 फायरफ्लाई। ये मैकेनिकल कीबोर्ड है और रेड स्विचेस के साथ आता है। दोस्तों ये कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला सबसे लेटेस्ट गेमिंग कीबोर्ड है, जो कि फरवरी 2021 में लॉन्च हुआ है। चलिए अब प्रोडक्ट को देख लेते हैं। बॉक्स में इसके कुछ फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि ब्रेडेड केबल इसमें दिया गया है, USB इनपुट है, ऑल की एंटी गोस्टिंग है, RGB इफेक्ट इसमें मिलता है आपको। दोस्तों बॉक्स के बैक साइड में भी कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन दिए गए हैं, जिसे आप देख सकते हैं। इसका जो वेट है वो है 758 ग्राम। दोस्तों तो ये है हमारा कीबोर्ड। दोस्तों इसका अपर प्लेट मेटल का बना हुआ है और बाकी बॉडी का कंस्ट्रक्शन प्लास्टिक से हुआ है, जिसकी क्वालिटी दिखने में अच्छी लग रही है। इसके हाइट को आप इससे एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर केबल की बात करें तो इसमें आपको ब्रेड केबल मिलता है, जिसकी क्वालिटी अच्छी है। लेंथ इसका 2 मीटर का है और कीबोर्ड के कंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो काफ़ी सॉलिड बिल्ड है। हालांकि ब्रेड केबल की क्वालिटी थोड़ी अच्छी हो सकती थी। गेमिंग कीबोर्ड के हिसाब से थोड़ी से हार्ड है इसकी केबल और सॉफ्ट होना चाहिए था। दोस्तों कॉस्मिक बाइट ने यहाँ पे एक जगह पे कंजूसी की है। मैकेनिकल कीबोर्ड के साथ आपको की पुलर मिलना ही चाहिए, जो कि यहाँ पे नहीं दिया गया है। हालांकि अगर मैं इसके की कैप को आपको निकाल के दिखाऊं, रेड स्विचेस इसमें दिए गए हैं, जो कि कुछ इस तरीके के दिखते हैं। की कैप्स निकालने के बाद इसके स्विचेस कुछ इस तरीके के लगते हैं। दोस्तों अगर आपको स्विचेस के बारे में नहीं पता होगा, अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो बेसिकली मैकेनिकल कीबोर्ड में 3 तरीके के स्विचेस फेमस है, जो है ब्लू, ब्राउन और रेड। ब्लू स्विच थोड़ा सा क्लिकी होता है और फीडबैक के मामले में काफ़ी अच्छा होता है, जिसकी वजह से इसे कोडर या टाइपिस्ट यूज़ करते हैं। और क्लिकी होने के वजह से ब्लू स्विच में बाकी स्विचेस के मुकाबले साउंड काफ़ी लाउड होता है। और बात करें रेड स्विचेस की तो लीनियर होने की वजह से ब्राउन और ब्लू के मुकाबले काफ़ी साइलेंट होता है। गेमिंग के लिए रेड स्विचेस ही प्रीफर किए जाते हैं, साइलेंट और रिस्पॉन्सिव होने की वजह से। और जिन्हें ब्लू स्विचेस के तरह क्लिकी फीडबैक और साउंड थोड़ा कम, वो ब्राउन टैक्टाइल स्विच के तरफ जाते हैं। ब्राउन स्विचेस बेसिकली रेड स्विचेस और ब्लू स्विचेस के बीच का ऑप्शन होता है। चलिए अब कर लेते हैं इसका साउंड टेस्ट। हमारे पास अभी ब्लू स्विचेस वाला मैकेनिकल कीबोर्ड तो नहीं है, पर अभी हम मेम्ब्रेन कीबोर्ड से इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। यह लॉजिटेक का 11 साल पुराना मेम्ब्रेन कीबोर्ड। हम साउंड कंपेरिजन इसी से करने वाले हैं। साउंड टेस्ट आपने सुन ही लिया। जैसा कि मेरा मानना है, सभी कीज में साउंड दोनों के एक ही जैसे हैं, जो कि आप मान सकते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड में साउंड थोड़ा सा ज़्यादा है। साउंड का डिफरेंस 19-20 ही है। जो एक्चुअल डिफरेंस है वो दोनों के स्पेस बार में है। दोनों के ही स्पेस बार में स्टेबलाइजर अच्छा नहीं होने की वजह से साउंड थोड़ा ज़्यादा जनरेट होता है। यहाँ भी मैकेनिकल कीबोर्ड में मेम्ब्रेन कीबोर्ड के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा साउंड जनरेट होता है। अब चलिए कर लेते हैं इसका RGB टेस्ट। दोस्तों ये फुल्ली RGB कंट्रोल के साथ आता है। यह है इसका फंक्शन की। इस फंक्शन की के साथ आपको इस की को प्रेस करना पड़ेगा। ये अभी फर्स्ट मोड चल रहा है इसमें। सेकंड मोड के लिए इसको दबाएंगे तो ये अब सेकंड मोड में चल रहा है। ये थर्ड मोड हो गया। ये फोर्थ मोड हो गया। ये इसका फिफ्थ मोड है। ये सिक्स्थ मोड है।
ये 7th मोड चल रहा है। ये 8th है। ये 9th है। ये 10th है। ये 11th है। और ये 12th मोड है। इसके अलावा सॉफ्टवेयर के थ्रू भी आप इसके RGB को कंट्रोल कर सकते हैं। इसका सॉफ्टवेयर आपको कॉस्मिक बाइट के ऑफिशियल वेबसाइट में मिल जाएगा। सॉफ्टवेयर के थ्रू RGB कंट्रोल की टेस्टिंग किसी और वीडियो में करेंगे। और शॉर्ट में प्रोस एंड कॉन्स की बात की जाए और प्रोस में आने वाले सबसे पहले फीचर की अगर बात करें तो वो है इसका RGB कंट्रोल, जो कि इस बजट में आने वाला सबसे अच्छा RGB कंट्रोल है, जिसे आप सॉफ्टवेयर के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हैं। हालांकि इसके RGB कंट्रोल में कुछ मोड और ऐड होने चाहिए ताकि इसको बेहतर तरीके से और कस्टमाइज किया जा सके। और दूसरे फीचर की अगर बात की जाए तो यह है इसकी बिल्ड क्वालिटी, जो कि दिखने में काफ़ी सॉलिड बिल्ड है, जो कि इस बजट में आने वाला बेस्ट RGB कंट्रोल मैकेनिकल कीबोर्ड है। 3rd प्रोस है इसका रेड स्विच, जो कि काफ़ी स्मूथ और रिस्पॉन्सिव है। 4th प्रोस है इसका प्राइसिंग 2200 से 2300 रुपये में आसानी से आपको मिल जाएगा। और ये अपने लेवल का सबसे बेस्ट कीबोर्ड भी हो सकता है। ये जिस प्राइसिंग में आता है रेड स्विचेस के साथ, ये बेस्ट बजट मैकेनिकल कीबोर्ड बन सकता है। और बात करें इसके कॉन्स की तो फिट एंड फिनिश में इसमें थोड़ी सी कमी है। अनबॉक्स करते समय इसमें थोड़े से प्लास्टिक के पार्टिकल थे। और दूसरे कॉन की बात की जाए तो वो है इसका स्पेस बार, जिसका स्टेबलाइजर थोड़ा सा बेटर हो सकता था। हालांकि ये एक बजट कीबोर्ड है और ये स्पेस बार स्टेबलाइजर वाला प्रॉब्लम कुछ महंगे कीबोर्ड्स में भी है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। और फाइनल कंक्लूजन की अगर बात करें तो आप इस कीबोर्ड को बिल्कुल परचेस कर सकते हैं अगर आपने गेमिंग अभी शुरू की है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं इसी तरीके का वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूँगा।